किसान भाइयों, ये ट्रैक्टर अपना तैयार कर दिया, ट्राई पे चल रहा है। इसकी चेकिंग कर रहे हैं भाई, कहीं से कोई लीकेज न रह जाए। और जाई वगैरह इसके पंप नोजल गियर का सभी काम किए हैं ना। तो दिक्कत हो तो अभी हो जाए, फिर बाद में परेशानी ना आए।